अभी चिकन को बनाने लगे हैं। मैंने कहा चलें यार सब लोग मिल के खाते हैं। मैं सर आप बड़े रिलैक्स बैठे हुए हैं। मेरे पास खाना पका पड़ा हुआ है, मैंने बस निकालना है और खाना है। माइक दे दिया पहली गल ए माइक के खा नहीं जाना इसमें, ठीक है? इस चीज़ से बोलना है तुझे। ये बहुत मज़े की बनी है बिरयानी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे बनी। अस्सलाम वालेकुम। सो जनाब ये है हमारा मीटअप पॉइंट। यहाँ पे हम सब लोग इकट्ठे हो रहे हैं आज की एनुअल कैंपिंग नाइट विद अमार बाइकर के लिए, और काफ़ी सारे लोग पहुँच चुके हैं। थोड़ी देर में यहाँ से हम अपनी राइड स्टार्ट करने लगे हैं। और बाय द वे ऑटम चल रहा है इस्लामाबाद में भी, और मेरी ऑटम सीरीज़ भी आप यूट्यूब पर देख रहे हैं। बीच में की इवेंट आ गया था तो मैंने कहा चलें इसको इन बिटवीन स्टोरीज़ जो है ना मैं आपको कैंपिंग का ट्रिप भी दिखा देता हूँ, वरना स्टोरीज़ एंड होने तक ये वाला ट्रिप बहुत लेट हो जाता। तो स्टोरीज चलती रहेंगी। अब आप लोगों ने परेशान नहीं होना कि आउट ऑफ नोवेयर मैं हपलू और स्कर्दू के एरिए से मैं डायरेक्टली इस्लामाबाद कैसे आ गया। तो स्टोरीज चलती रहेंगी। मैंने कहा बीच में आपको थोड़ा सा कैंपिंग का सीन भी दिखाऊं। एनुअल ट्रिप मेरा होता है हमेशा नवंबर के 3rd वीक में, जिसमें मैं अपने सब्सक्राइबर्स के साथ इस्लामाबाद की नियर बाय किसी भी अच्छी सी प्लेस पे मैं कैंपिंग करता हूँ। बहुत ही अच्छा एक इवेंट होता है जिसमें हर बंदा अपने हिसाब से जो है ना इस एडवेंचर को एंजॉय करता है। तो अभी यहाँ पे इकट्ठे हो चुके हैं, अपनी राइड स्टार्ट करने लगे हैं। 1-2 और लोग आ रहे हैं, उनका इंतज़ार कर रहे हैं। जैसे ही अपना क्रू पूरा होता है तो यहाँ से अपनी राइड स्टार्ट करते हैं। कुछ आपको रास्ता भी दिखाऊंगा और फिर सीधा आपको लेके जाऊंगा ऑफ रोडिंग करते हुए अपने खूबसूरत से आज के कैंप साइट पे। तो चलिए जी आज की कहानी को यहाँ से शुरू करते हैं। चलिए जनाब अब यहाँ से राइड स्टार्ट कर रहे हैं। हमने 15 मिनट एक्स्ट्रा वेट किया, जितने लोगों ने आना था सब आ चुके हैं। कुछ इस तरह से मैंने बाइक पे सामान माउंट किया हुआ है। ये मेरा कैंप है, इस बैग के अंदर बाकी कैंपिंग का कुकिंग का सामान है, स्लीपिंग बैग वगैरह सारा कुछ। बॉक्स के अंदर मैं रखता हूँ अपने कैमरा गैजेट वगैरह। और ये रहा हमारा टाइगर। और बाकी दोस्तों का तारुफ जो है आपको मैं कराऊँगा कैंप साइट पर पहुँचने के बाद। तो अभी यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपनी राइड। तकरीबन 1 घंटे का हमारा सफ़र है और फिर हम अपनी कैंप साइट पे पहुंच जाएंगे। तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं हम राइड कर रहे हैं, और अभी हम पहुंच गए हैं जनाब फेमस पॉइंट पे जहां पे मुनाल हुआ करता था आज से तकरीबन 4-5 महीने पहले। और अब यहाँ पे सब खंडर सब गिरा दिया गया है, और यहाँ पे इस्लामाबाद का एक जो है CDA व्यू पॉइंट बना रहा है। व्यू तो यहाँ से बहुत ही अच्छा है, और ये सारा यहाँ नीचे मुनाल था। अच्छा जी हम डाइनो वैली के एंट्रेंस पे पहुंच चुके हैं, और यहाँ से हमारा ऑफ रोड ट्रैक स्टार्ट होने वाला है। अभी एक भाई साहब पीछे रह गए, उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे वेट करते हैं, और उसके बाद फिर हम यहाँ से अपना ऑफ रोड ट्रैक स्टार्ट करते हैं। सीधा यहाँ से जाएंगे, तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर का हमारा ऑफ रोड ट्रैक है, और हम पहुँच जाएंगे फिर अपनी कैंप साइट पे। ऊपर हाँ चलें जी यहाँ से ट्रैक हमारा स्टार्ट हो चुका है ऑफ रोड, और बड़ा खूबसूरत सा जंगल। फाइनली जी हम अपने कैंप साइट पे पहुंच चुके हैं, और सारे लोग जिन्होंने ज्वाइन करना था वो पहुंच चुके हैं। आइए आपको मिलवाता हूं सब लोगों से, और उसके बाद फिर हम अपना यहाँ पे कैंपिंग सेटअप जो है वो स्टार्ट करते हैं। मेरा इंट्रोडक्शन आप। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। ये हैं जी कासिम भाई। कैसे हैं कासिम भाई? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल लास्ट ठीक टाइम कब ठाक। कैंपिंग की थी? आपके साथ तकरीबन 1 साल पहले। 1 साल पहले। हाँ। चलें आज भी इंशाल्लाह मज़ा आने वाला है। इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कौन है हमारे साथ, नाम बताएंगे? नाम ख्वाजा हसन और मैं लाहौर से आया हूँ स्पेशली इस कैंपिंग एक्सपीडिशन के लिए। और मार भाई को काफ़ी देर से हम लोग देख रहे थे, तकरीबन 3 साल हो गए मैं इनको फॉलो कर रहा हूँ। तो आज माशाल्लाह से मिलने का मौका मिला, अभी बैठेंगे थोड़ी बातें होंगी तो इंशाल्लाह ताला और भी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। चले इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे आज की रात। थैंक यू। ओके जी, इसके अलावा हमारे साथ हैं हैदर भाई हैदर अली। कहाँ से आए हैं आप जी? गुजरात से गुजरात से। और आप आए हैं जी 1 to 5। ये अपने 1 to 5 लेके हैं सीजी। आप भी इनके साथ है ना? जी जी। आगे हैं आगे हैं आगे हैं आगे हैं आगे आगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाम क्या आपका? फिजान अली। आप दोनों कब निकले थे गुजरात से? हम तो कल के निकले हैं उधर रावलपिंडी, एक दिन स्टे की है उधर। तो अभी सुबह निकले थे 8 बजे, शक्करपड़ियाँ गए हैं और वहाँ से अभी आपके साथ आए हैं इधर। कैंपिंग पहले की हुई है? फर्स्ट टाइम है। कभी की नहीं है कैंपिंग? नहीं। फर्स्ट एक्सपीरियंस होने वाला है। वैसे घूमते फिरते हैं, अभी कैंपिंग ये नहीं कैंपिंग पहली दफ़ा है। चलें, ठंड बर्दाश्त कर लेंगे ना? अभी जवान हाँ, ठंड होने वाली है। कोई नहीं मसला। नहीं तो क्या जवानों को ठंड नहीं लगती? जवानों को भी ठंड लगती है भाई, ये गलत कॉन्सेप्ट है। और हमारे साथ हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम, अदनान अली। यूट्यूब चैनल का नाम है ट्रैवल विद अदनान। ये फ्री वाली प्रमोशन करा रहा है। ये वाला नहीं, क्लिप काट देना। इसीलिए तो मैं आया हूँ भाई ये बोलने। ये ट्रैवल विद अदनान भाई, सब्सक्राइब करें भाई को। काफ़ी सारी वीडियोस में आप पहले भी इनको देख चुके हैं मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम जी। सलाम। जिब्रान काशिफ मेरा नाम है, गुजर खान से ताल्लुक़ है और फर्स्ट टाइम है कैंपिंग। फर्स्ट टाइम कैंपिंग है। अस्सलाम वालेकुम। राव वलीद मेरा नाम है और बेसिकली मैं बहावलनगर से हूँ, लेकिन अभी मैं इस्लामाबाद में रहता हूँ। तो दिस इज़ माई फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम कैंपिंग करने लगे हैं। और जनाब इनको दिखाएं ज़रा, ये आए हैं अपनी शहज़ादी को लेके। 70 पे आए ये और रुकी नहीं है, रुके नहीं है। इनको मानना पड़ेगा कि ये इतने वज़न के साथ। इनका बैग भी दिखाएं, इस बैग को सामने करें। प्रॉबेबली 45-50 kg। नहीं ये 70+। काफ़ी ज़्यादा जो है ना इन्होंने सामान कैरी किया हुआ है। और एक बाइक पे ये 2 बंदे खुद भी अच्छे खासे हैं, इतने कोई स्मार्ट नहीं है। और ये रुके बिना इस ट्रैक पे ऊपर आए हैं। तो क्लैपिंग करें आप सब, हम आपके लिए। चलें जी, इनके लिए छोटी छोटी थोड़ी सी क्लैपिंग कर दें। थैंक यू सो मच। चलें जी, अब अपना कैंपिंग सेटअप स्टार्ट करते हैं और जो साथ साथ होता रहेगा तो मैं आपको साथ साथ जो है दिखाता रहूँगा। इस तरफ आ गई जी हमारी बाइक्स और ये कुछ जगह है जहाँ पे हम अपना कैंपिंग सेटअप करने लगे हैं। यहाँ से दोनों साइड से जो है ना व्यू बहुत ही मज़े का है। इस तरफ सामने जो है गांव हैं जितने, वो सारे यहाँ से उसका व्यू आ रहा है। और इस तरफ नीचे जो है इस्लामाबाद का बहुत ही कमाल का व्यू है। और सूरज की तो क्या ही नज़ारे हैं यहाँ से। जो है लाइव देख रहे हैं हमारे लाइव देख रहे हैं कैंपिंग करते हुए? कैंप लगाते। अच्छा, पहले वीडियो में देखते थे। वीडियो में देखते थे, आप लाइव देख रहे हैं। चलें, क्या बात है। इसी डायरेक्शन में ले हैं बेशक इसको। ये वही वाला है ना रेगुलर जो यूज़ करते हो? जी रेगुलर यूज़ करता। ये असल में ऑल सीज़न है ना, मुझे टेंशन नहीं है, बारिश हो बर्फ़ आए कुछ भी हो जाए। सर इसकी ज़िप बंद करनी आगे से, ठीक है? दरवाजे को दरवाजे पे लाएं, ज़िप बंद कर दें इसको। पहले ज़िप बंद दें, इसको बंद कर दे आराम से। नीचे ले जाए, खींच लें, जाने दे नीचे एंड तक। अभी अपना दरबान नहीं खोला। अच्छा यार, इधर तक आएगा। 45 सेकंड लगते हैं मुंह से हवा भरने में। मेरी हवा निकल जाए। यार आपने फिक्स तो नहीं किया अभी?
आप थोड़ा सा इसको आप देखो ना पीछे कर उसको। हाँ ये देखें, ये चीज़ मैं कह रहा हूँ ख़त्म हो। रीढ़ की हड्डी पत्थर के ऊपर आए। नहीं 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 एक मिनट, मेसी पत्थर से भाग रहे थे। नहीं नहीं पत्थर आप ना करें, आप सिर्फ घुमाएं, नहीं छोड़े, पीछे ना करें। साथ कर लो ना। समझ नहीं रहे मेरी बात, पीछे नहीं करना है, ऐसे घुमाना है थोड़ा। इधर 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 भाई, साइड पे भाई। वो साइड आगे लेनी ओ भाईजान इधर यार, इधर मैं कह रहा हूँ ये ऐसे करें। चल एक मिनट उठाए, शीट नीचे करे ना इसकी। अस्सलाम वालेकुम। मुझे लगा मेरे वाली बाइक लाओगे यार अहमद, ये तो तुमने फ्रॉड कर दिया है। तो यार वो लेके आनी थी ना। अस्सलाम वालेकुम, कैसे है अहमद जानू? नाइस सीइंग यू यार। यूट्यूब जनाब ठीक है अहमद, फिट फाइनली यू आर हियर। फाइनली वहाँ जो लकड़ी का मिक्स हो गया है। इधर का अहमद बाहर भी पीछे। चले जी, चाय बन चुकी है और सबसे पहली चीज़ कैंपिंग में बोन फायर के बाद जो है हम चाय एंजॉय करने लगे हैं। बड़ा काटा थोड़ी बात। ओहो सही हैवी चाय भाई, चीनी थोड़ी कम है लेकिन अच्छा चाय। और डिनर के लिए हम लोग कुछ चिकन लेके आए थे और मैक्रोनीज लेके आए थे। पहले तो हमारा प्लान था कि पराठा रोल हम बनाएंगे, हम पराठे भी लेके आए थे, लेकिन अभी थोड़ा सा प्लान हमारा चेंज हुआ है कि मैक्रोनीज बनाते हैं क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा है तो मेरे ख्याल में हम सारे लोग खा लेंगे। अभी चिकन को बनाने लगे हैं। मैंने कहा चलें यार सब लोग मिल के खाते हैं मैक्रोनीज, तो हमें थोड़ा सा चिकन को जो है वो ज़्यादा बनाना है। मुझे दे वो। चिकन काफ़ी ज़्यादा हो गया और अभी ये देखें काफ़ी ज़्यादा इसमें पड़ा हुआ है। अब इसको लगता है कि 2 ट्रिप्स में जाना ये बनेगा। ओके जी, जिब्रान भाई हैं हमारे साथ। और क्या बना रहे हैं जिब्रान आप? हमारे भाई ये फ्राइड चिकन है और मैरिनेशन करके लाए थे हम और इधर ही फ्राई कर रहे हैं इसको सिर्फ। आप चिकन पकोड़ा बना रहे हैं? जी चिकन पकौड़ा। तो आपको लगता है अच्छा बनेगा? इंशाल्लाह आप टेस्ट करेंगे, मज़ा आएगा आपको। चले फिर आप जल्दी से बनाएं, मैं तो कब से इंतज़ार में हूँ कि कब आप बनाएं और मैं टेस्ट करूँ। बस सर रेडी है। ये ऑफ़र सिर्फ मुझे है ना? आपको सिर्फ, बाकी किसी को नहीं है भाई। जो हजरात अपना, आप इधर भी दिखाएं, ये लोग जो बड़े सुकून से बैठे हैं वो सारे ये अपना खाना लेके आए हुए हैं करने आई हूँ। मैं यही तो सोच रहा हूँ कि आप लोग करने क्या आए हैं, आप खाने का क्या बंदोबस्त करके लाए जरा हम तो बताएं ना। चप्पल कबाब लेके आए हैं, साथ में नान वगैरह लेके आए हैं, ज़्यादा लेके आए हैं। चलो तो फिर गुजारा वो हो कब जाए। चेक करवाएंगे आप? देखिए चेक तो मैं कर रहा हूँ ना, जी, चेक जी। मैंने करना है कौन क्या लेके आया हुआ है। ठीक हो गया। चले चेक करवाते हैं आपको, भी तैयार कर लें। गरम भी करना ना। जी जी। लाहौर वाले भाई को दें माइक ज़रा। सर आप बड़े रिलैक्स बैठे हुए हैं।
मेरे पास खाना पका पड़ा हुआ है, मैंने बस निकालना है और खाना है। मुझे लगा लाहौर तो- से बंदा आया है तो कोई अच्छा खाना यहाँ वो बनेगा। आते आते तो खराब हो जाना था, नहीं तो मैं नहीं जरूर नहीं, लेके यहाँ आता। आके बनाते कोई। मैं इक्विपमेंट लाया हुआ हूँ, बट अनफॉर्चुनेटली आपको पता है देर हो गई थी, तो जो सामान रास्ते से पकाने के लिए बाय करना था वो मैंने बाय नहीं किया फिर। नहीं, इंशाल्लाह अगले साल हम आपको दोबारा इनवाइट करेंगे। हाँ, definitely। चीज़ें हम यहाँ से प्रोवाइड करेंगे। हाँ। आप एज अ शेफ हमारे पास आएंगे। मैं बारबेक्यू आपको बहुत जबरदस्त बना बारबेक्यू के या दे लौरी सकता हूँ। कढ़ाई शढ़ाई हम यहाँ पे बनाएंगे। कढ़ाई नहीं मुझे आती, पक्का? लेकिन बारबेक्यू मैं अच्छा बना लेता नहीं, हूँ। 1 साल पूरा आप सीख लें। ये आप मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर्स के सामने जो है आप ये कमिटमेंट कर रहे हैं। कमिटमेंट 5000 मेरे भी हैं। इनको हमने कमिटमेंट कर दिए। दोबारा Done। शक्ल दिखाएं जरा क्लोजअप इनकी। डन हो गया। चले जी, इंशाल्लाह Thank you। करेंगे प्लान। Thank you। नेक्स्ट भाईजान माइक दे दिया। पहली गल ए माइक ए खा नहीं जाना इसनो, ठीक है? इस चीज़ से बोलना है तुसी। हाँ, ए चाइना तो भी नहीं है। पॉइंट। अच्छा माइक है। अब मेरी ऑडियंस को नहीं पता चल रहा हो कि हम आपको बार बार चाइना चाइना क्यों ये बोल बंदा चाइना से आया जी। हर ग्रुप में कोई एक बंदा ऐसा होता है जिसके साथ सब मिल के मजाक कर रहे होते हैं। तो अभी आपको मिलवाते हैं जी फैज़ान भाई से। जी फैज़ान कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं जो कैसे? भी बोलता है आप पे कोई जुगत मारता है, ऐसा क्यों चल रहा है आज? बस प्यारा सबका मेरे साथ। आप सबसे छोटे हैं मेरे ख्याल में आज के इस ग्रुप में भी। जी अच्छा, माइंड तो नहीं करते आप ना? नहीं नहीं, क्योंकि आज आप हैं तो समझे सबको आप हंसा रहे हैं, आपसे बिल्कुल सारे इसी मजाक तरह। करके बड़ा एंटरटेन हो रहे हैं। जी जी तो आज खाने का कोई मूड है या बस आज भूखे पेट ही रहना है आपने? देख रहा हूँ सबको क्या बनता है, क्या खाऊंगा। आपको लगता है कोई आपको खाने देगा? सारे मेहनत कर रहे हैं। इधर खुद देखिए, मैं खुद आज इधर बैठ के खाना बना रहा हूँ। अगर ना दिया तो जब आप सो जाएंगे तो मैं खुद उठ के आपके चेक कर लूंगा क्या कुछ बचा हुआ है। भाई कुछ नहीं बचेगा इधर। एक कुत्ता पहले से घूम रहा है। वो सुबह को आपको मिलेगा नहीं, 4 दफा वो इस चिकन पे अटैक कर चुका है, लकीली बच गया, वरना ये भी ले के जा ही रहा था वो। कैसा महसूस कर रहे हैं आप उसके यहाँ साथ पे? मैंने डील की हुई है। कैसा महसूस सर आप कैसा महसूस कर रहे हैं सबको हंसा के? कसम से पहली दफ़ा मेरी जो है ना इधर फर्स्ट कैंपिंग है, तो बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है और इंजॉय कर रहे हैं सब, हंसी मजाक कर रहे हैं, दिल से खुशी हो रही है। नहीं ऐसा नहीं हो, मतलब ऐसा फील नहीं हो रहा कि फर्स्ट टाइम मिले हैं, कि अंडरस्टैंडिंग अच्छी हुई। जी जी चलें जी, बहुत शुक्रिया, आप काफ़ी दूर से तशरीफ़ लाएं। हम भी चाहते थे कि आप इस चीज़ को अच्छे से एंजॉय करें, तो इसलिए हम सब आपसे मजाक कर रहे हैं। जी, कोई जी। चीज़ आपने माइंड नहीं करनी, जी ज़रूर। क्योंकि छोटी सी रात है, गुजर जाएगी, फिर ये अगले साल तक एक मेमोरीज ही रहेंगी। आप वीडियोस देखेंगे या इनको रिकॉल करेंगे तो सब ही हंसेंगे आपकी बातों जी, पे। बिल्कुल। चलें जी, बहुत शुक्रिया। अभी क्योंकि एक बर्तन में जगह कम थी, हमने साथ दूसरे में भी स्टार्ट कर दी है। चले जी, चिकन पकोड़ा बन गया। ये इसको हम थोड़ा सा चेक करते हैं, ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रंच हुआ है। सर इसको थोड़ा सा पकाएं, लेकिन है अच्छा, गुड। किसमें? पीस निकाले होंगे ना। पहले वाला ठीक था। हाँ, इसको थोड़ा क्रिस्पी, नहीं, थोड़ा क्रिस्पी करें क्योंकि अभी कच्चा कच्चा लग रहा है, ठीक है? मज़े का बनाया यार चिकन पकोड़ा इन्होंने, बेहतरीन। अभी ये दिखाएं जी अहमद, इसके अंदर मैक्रोनीस, चिकन, शिमला ऐड हो गई हैं। इस तरफ कुछ वेजिटेबल्स मज़ीद हमने बॉयल किए जो अभी इसमें ऐड करेंगे। खोल लिए? ओ यार बताओ तो सही। ये इसके अंदर डालें, पानी निकालें इसका, और मशरूम्स भी इसमें हम ऐड करने वाले हैं ताकि वाकई ज़बरदस्त किस्म की जो है ना हम मैक्रोनीस बनाएं। मैक्रोनी दिखाते हैं आपको कैसी बनी है। ये इसको पकड़ लें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, गर्म हो गया बहुत। इसके अंदर बहुत कुछ डाला गया है, मैक्रोनीस हैं, इसके अलावा चिकन डाला है, इसमें मशरूम्स हैं, सब्जियों में इसमें शिमला है, प्याज डाला है, गाजर है और बंद गोभी डली है। इसके अलावा इसके अंदर हमने सोया सॉस डाला है, चिली सॉस डाला है और इसके अलावा काली मिर्च और नमक डाला है इसमें। तो ये बहुत ही बेहतरीन जो है ना
मैक्रोनी तैयार हो चुकी है। ये लें जी, बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जी लाहौर वाले भाई, कैसी बनी? ज़बरदस्त। जी भाई साहब, नहीं, अच्छा बना हुआ है। अच्छा बना हुआ है। चलें जी, बिस्मिल्लाह करें। सब लोग बैठ चुके हैं यहाँ पे और कैंप फायर के साथ खाना पीना चल रहा है। परफेक्टली कुक्ड। ये बहुत मज़े की बनी है बिरयानी, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह खाना वगैरह खा लिया और कहते हैं ना कि मिल बैठ के खाने में हमेशा बरकत होती है। प्लान हमने किया था कि हम कुछ लोगों ने कि मैक्रोनीज़ बनानी है, लेकिन वो करते करते इतनी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह सब लोगों ने अच्छे से खा लिया और अभी कावा साथ पी रहे हैं और कैंप फायर को एंजॉय कर रहे हैं। और कुछ जो है आप लोगों के साथ एडवेंचर से रिलेटेड आज की कैंपिंग ट्रिप में जिन लोगों ने शिरकत की है उनसे कुछ स्टोरीज़ हम सुनते हैं। तो मैं पिछले साल का वाक़या बताता हूँ। मैं गया था हुंजाना, रास्ते में मुझे काफ़ी सारे पठान दोस्त मिल गए ना। वो कहते हैं हम तो सीधा जाएंगे, कहीं पे स्टे नहीं करेंगे, हम सीधा जाएंगे ना इस्लामाबाद तक सफ़र ना। तो मैंने भी डिसाइड किया, मैंने कहा मैं भी सीधा नॉन स्टॉप इस्लामाबाद तक सफ़र करूँगा पसुकोंस से ना। मैं पसुकोंस से निकले हम तकरीबन 4-5 बजे के टाइम और ज़ीरो पॉइंट पे हम पहुँच गए तकरीबन सुबह। चिलास का ज़ीरो पॉइंट जो है सुबह के टाइम वहाँ पहुँचे, 4-1 बजे का टाइम था। तो नींद काफ़ी ज़्यादा आई हुई थी क्योंकि रात का सफ़र करके पूरा हम 4 बजे तक वहाँ पहुँचे थे। उसके बाद जब 5 बजे ज़ीरो पॉइंट का जो चिलास का ओपन हुआ रास्ता, हमने वो सुबह के टाइम पूरा बाबू सर टॉप किया। जैसे ही हम नरान पहुँचे और हालत इतनी ज़्यादा मेरी ख़राब हो गई थी नींद की वजह से, क्योंकि मैंने 2 दिन से नींद नहीं की हुई थी। तो जैसे ही नरान के पास पहुँचा मैंने बाइक वैसे स्टैंड पे लगाई। 2-3 बार बच गया मैं एक्सीडेंट होने से भी मेरा, क्योंकि नींद में मेरी आंखें बंद होगी ना। तो जैसी बाइक से स्टैंड पे लगे मैं वहाँ पर ही गिर गया। इतनी मुझे शदीद किस्म की नींद आई थी कि बिल्कुल ऐसे ज़मीन पे गिर गया। हमारे भाई मेरी लाइफ का जो फर्स्ट ट्रैक था ना, वो मूसा का मसला का किया था मैंने। जो फाइनल डे हम पुश कर रहे थे ना फाइनल बेस कैंप से ऊपर पीक की तरफ, उसमें एक पॉइंट ऐसा आ गया था कि जो गाइड थे वो इतने ऊपर चले गए थे कि मुझे वो नज़र नहीं आते थे, और जो मेरे से पीछे 2 बंदे थे वो भी इतने डिस्टेंस पे थे कि वो भी मुझे नज़र नहीं आते थे। तो एक पॉइंट ऐसे आया कि ट्रैक मेरे से गुम हो गया, जो उनके पाँव के निशान थे। तो मैं अपने अंदाज़े से ही चल रहा था। तो वो एक जगह ना वहाँ पे थोड़ा सा गड़ा सा था, स्नो उसके ऊपर पड़ी हुई थी, मैं उसके अंदर धंस गया। यहाँ तक ना तकरीबन मैं उसके अंदर फंस गया। तो अब मैंने आवाज़ें लगाई काफ़ी, ऊपर भी कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा था, पिछले बंदे भी इतने दूर थे कि वो मुझे नज़र नहीं आते थे, मेरी आवाज़ भी उनको नहीं जाती थी। तो बस वहाँ पे 5-6 मिनट मैंने तो बिल्कुल हिम्मत हार गया था। ये है कि फिर अल्लाह को याद किया और हाइकिंग स्टिक से अपने ना बर्फ़ को खोदना शुरू किया और घुटना एक निकाला है पहले, फिर करवट लेके बड़ी मुश्किल से मैं वहाँ से रिकवर किया। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। बहुत ज़बरदस्त रात गुजरी जी और काफ़ी अच्छा मौसम था। कूजी किस्म के टेंट्स थे हमारे। सुबह सुबह कैंपिंग में 2-3 तरह की एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं। कुछ लोग जो सही नज़ारे एंजॉय करते हैं वो कर रहे होते हैं, कुछ लोग अपने पिक्चर्स और वीडियोज़ में मसरूफ़ होते हैं, और कुछ लोगों को सुबह सुबह जल्दी होती है कि बस जल्दी से सामान पैक हो जाए, तो वो अपने सामान को पैक करने में लगे होते हैं। सब कुछ चल रहा है, आपको दिखाता हूँ। ये कुछ इस तरह हमने कैंपिंग का सेटअप किया हुआ था और जी अली हैदर सही है ना। मैंने कहा आप हैं तो वैसे मेहमान ही हैं, आप काफ़ी दूर से हैं, लेकिन आप ज़ाहिर है एडवेंचर करने हैं तो ये सारे काम सुबह सुबह होने चाहिए। आप इस पे रखें जनाब, और चाय बनाने लगे हम इसमें, और यहाँ से आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत जो है ना सनराइज हो रहा है। जी फैज़ान, कैसी गुजरी रात? ठंड तो नहीं लगी? बहुत ही अच्छी गुजरी है, एंजॉय करने। मुझे सुना है वो साथ वाले का कोल्ड उठा के आपने अपने ऊपर ओढ़ लिया बेचारा ठंड से। सर्दी के टाइम जब हुआ ना तो पाँव की तरफ से हवा वगैरह आ रही थी, ठंड लग रही थी, तो भाई की देखा चादर नीचे पड़ी है, मैं चादर वो लेके खुद तो लेट के सो गया।
और यहाँ पे सुबह सुबह पैकिंग शुरू हो चुकी है। कासिम भाई लगता है बहुत जल्दी है, नाश्ता नहीं करा रहे आप? यार नाश्ता ही पड़ा ना। आपने चीज़ें साथ ही साथ फोल्ड करना शुरू कर दी हैं। ये दो लड़के भी नए आए थे। भाई आप अभी तक सो रहे हैं, आप मॉर्निंग सीन मिस कर रहे हैं भाइयों। चाह की बस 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 बस। ये चीज़ चिपक रही है। क्या चाय है यार, कसम से पूरे दिन का मीठा पूरा। अभी हम नाश्ते की तरफ जा रहे हैं जी, नाश्ता स्पॉट पे। ये हैं जनाब हमारे हमज़ा भाई, इन्होंने ज्वाइन करना था कैंपिंग के लिए, लेकिन ज़ाहिर है वहाँ सिग्नल्स नहीं होते तो रब्ता नहीं हो सका। ये सुबह सुबह मिलने के लिए पहुँचे हैं और क्या बात है यार, नाइस प्रोटेक्शन के साथ, क्या बात है, गुड, अच्छी लग रही है यार। पैशन चेक करें भाई का राइड करने का। सीडी 70 पे आए, मिलना था, राइड करनी थी और प्रॉपर राइडिंग जैकेट पहन के आए हैं। क्या बात है भाई। बाइक पे जब भी राइड करें कोशिश करें मैक्सिमम जितना अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हेलमेट सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, उसके अलावा ग्लव्स आप देख लें प्रोटेक्शन वाले पहने और राइडिंग जैकेट पहन के राइड करें। इन चीज़ों से बड़ी प्रोटेक्शन मिलती है भाई। अल्लाह ना करे किसी भी टाइम आपकी बाइक स्लिप हो जाए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ओके जी, नाश्ते के लिए हम पहुंच चुके हैं F10 में शाजी पे, क्योंकि मैंने कहा थोड़ा सा डिफरेंट करते हैं। सारा दिन पहाड़ों में गुजारा है, कल का दिन भी और आज भी मॉर्निंग, तो मैंने कहा नीचे चलते हैं और वहाँ बैठ के नाश्ता करते हैं। अभी हम शाजी पे पहुंच चुके हैं, सारे लोग यहाँ पे बैठे हैं, नाश्ते का ऑर्डर दे दिया है और यहाँ पे नाश्ता करते हैं और फिर यहाँ से सब लोग अपने अपने घरों की तरफ निकलेंगे। होपफुली आज का कैंपिंग व्लॉग आपको पसंद आया होगा। थोड़ा सा मैंने इसको शॉर्ट इसलिए रखा है और इन बिटवीन अपनी खपलू सीरीज़ में मैंने इसको ऐड भी इसलिए किया क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिले हो जाता है और एक एनुअल चीज़ है, तो काफ़ी सारे लोग इस चीज़ का भी वेट कर रहे होते हैं, तो मैंने कहा इसको इन बिटवीन हम साथ में चला देते हैं। होपफुली वीडियो आपने एंजॉय किया। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक किए बिना ना जाइएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टोरी दिखाऊँगा इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।